नमस्कार दोस्तों, मैं ठाकरा राम आपके अपने चैनल इंग्लिश वाले सर में आपका स्वागत करता हूं। और आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि इंग्लिश के स्वर ए ई आई ओ यू का उच्चारण क्या होता है जब ये किसी इंग्लिश वर्ड की स्पेलिंग में आते हैं। ये वीडियो इंग्लिश सीखने में आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है, इसलिए आप वीडियो को लास्ट तक पूरा देखें। चलिए आज की क्लास आरंभ करते हैं। इंग्लिश में 5 स्वर हैं, ए ई आई ओ और यू। इनमें से सभी स्वरों का एक से अधिक प्रकार से उच्चारण होता है। इसके अलावा कुछ और उच्चारण व्यक्त करने के लिए 2 स्वर इकट्ठे भी प्रयुक्त किए जाते हैं, यानी 2 स्वरों को साथ में मिलाया जाता है, जैसे कि ई ए, डबल ई, ओ यू, ए आई, इस प्रकार से। लेकिन आज के लेसन में हम केवल जो सिंगल स्वर हैं, अकेले आने वाले स्वर हैं, उनका उच्चारण क्या होता है ये पढ़ेंगे। तो यहाँ पर ए का जो उच्चारण है वो अ, आ, ए, ओ, ऐ होता है। लेकिन इनमें से कौन सा उच्चारण कब करना है ये बताने का कोई निश्चित नियम नहीं है। फिर भी शब्दों का सही उच्चारण बार बार पढ़ने से लाभ होगा। बार बार पढ़ने से उच्चारण याद रखने में आपको आसानी होगी, इसलिए शब्दों को आप बार बार पढ़ने पर जोर दें। तो यहाँ पर पहला नियम है, ए के बाद एक अक्षर छोड़कर ई हो। ए के बाद एक अक्षर छोड़कर ई हो तो ए का उच्चारण सामान्यतः ए होता है, यानी ए की लंबी ध्वनि निकलती है। तो यहाँ पर उदाहरण दिया हुआ है, एग्जाम्पल बी ए एल ई। बी से ब बनता है और ए से ए और एल ई से ल, यानी किसी भी स्पेलिंग के लास्ट में अगर ई आता है तो उसका उच्चारण है वो अ होता है अधिकांशतः। तो यहाँ पर हो जाएगा ब ए ल, ब ए ल। बेल, बेल का मतलब होता है गांठ या गठरी। डी ए एल ई, ड ए ल, डेल, डेल मीन्स घाटी। एम ए एल ई, म ए ल, मेल, मेल का मतलब होता है नर। एस ए एल ई, स ए ल, सेल, सेल मीन्स बिक्री। नेक्स्ट है जी ए एल ई, ग ए ल, गेल, गेल का मतलब होता है आंधी। टी ए एल ई, ट ए ल, टेल, टेल मीन्स कहानी। एस ए वी ई, स ए व, सेव, सेव मीन्स बचाना। सी ए वी ई, सी का क बनता है ए व, केव, केव मीन्स गुफा। पी ए वी ई, प ए व, पेव, मार्ग बनाना। डब्ल्यू ए वी ई, व ए व, वेव, लहर या तरंग। आर ए वी ई, र ए व, रेव, बड़बड़ाना, बेशुद्ध बोलना। बी ए एस ई, ब ए श, बेश, आधार, नींव। सी ए एच ई, क ए स, केश, मामला या डब्बा। सी एस ए एस ई, शेष, स ए श, शेष, पीछा करना, शेष। टी आर ए सी ई, ट र ए श, ट्रेश, निशान। जी ए एम ई, ग ए म, गेम यानी खेल। एन ए एम ई, न ए म, नेम, नाम। एफ ए एम ई, फ ए म, फेम, यश। एस ए एम ई, स ए म, शेम यानी वही। एस एस ए के ई, स ए क, शेक, हिलाना। एल ए के ई, ल ए क, लेक मीन्स झील। एम ए
के ई म ए क मेक मीन्स बनाना। डब्ल्यू ए के ई व ए क वेक यानी जगाना। तो इस प्रकार से ए के बाद में एक अक्षर छोड़कर ई है। इन सभी में आपने देखा है कि ई के बाद में ए के बाद में एक अक्षर छोड़कर ई है, तो इनमें यहाँ पर ए का उच्चारण है वो क्या हो रहा है, ए हो रहा है। तो इसका कुछ अपवाद भी है, एक्सेप्शन भी है इस नियम के कि ए के बाद में अगर आर है तो इसके बाद में एक अक्षर छोड़कर ई होने पर भी ए का उच्चारण है वो ए न होकर ए अ होगा। तो यहाँ पर देखिए एफ ए आर ई फ ए अ र फेयर, फेयर मीन्स किराया। सी ए आर ई क ए अ र केयर देखभाल। डी ए आर ई ड ए अर डेयर साहस करना। एम ए आर ई म ए अ र मेयर घोड़ी या दाग। डब्ल्यू ए आर ई व ए अ र वे अ र वेयर जागरूक। एच ए आर ई ह ए अ र हे अ र हेयर खरगोश। पी ए आर ई प ए अ र पे अ र साँटना। आर ए आर ई रे र ए अ र रेयर दुर्लभ। एस एच ए आर ई स ए अ र शेयर हिस्सा। एस सी ए आर ई स्केयर डराना। अगला नियम है दो व्यंजनों के बीच में जब ए आता है और दूसरे व्यंजन के बाद ई नहीं हो तो ए का उच्चारण है वो ए होता है, ए होता है ए। तो यहाँ पर लिखा हुआ है बी ए डी ब ए ड बेड। एफ ए डी फ ए ड फेड। एस ए डी सैड। एल ए डी ल ए ड लैड। एम ए डी म ए ड मैड। एच ए डी हैड। डी ए डी ड ए ड डेड। पी ए डी प ए ड पैड। सी ए बी क ए ब कैब। डी ए बी ड ए ब डेब। एन ए बी न ए ब नैब। जी आर ए बी ग रे ब ग्रैब। बी ए टी ब ए ट बैट। सी ए टी क ए ट कैट। एफ ए टी फ ए ट फैट। आर ए टी र ए ट रैट। पी ए टी प ए ट पैट। एम ए एन म ए न मैन। आर ए एन र ए न रैन। एफ ए एन फ ए न फैन। सी ए पी क ए प कैप। एल ए पी ल ए प लैप। आर ए पी र ए प रैप। एम ए पी म ए प मैप। एन ए पी न ए प नैप। आर ए एम पी र ए म प रैम्प। एल ए एम पी ल ए म प लैम्प। डी ए एम पी ड ए म प डैम्प। सी ए एम पी क ए म प कैंप। बी ए सी के ब ए सी के का क बनता है ब ए क बैक। एल ए सी के ल ए क लैक। एस ए सी के स ए स क स ए क शैक। एफ ए सी टी फ ए क ट फैक्ट।
PACT PACT पैक्ट। SAND SAND शैंड। BAND BAND बैंड। LATTER LATTER लेटर। PATTER PATTER पैटर। BAG BAG जिग बैग। LAG LAG लैग। BAN BAN बैन। TAN TAN टैन। HAT HAT हैट। MAT MAT मैट। CASH कैश कैश। GASH गैस गैस। MASS मैश मैश। LASS लैश लैश। BASS बैश बैश। DASS डैश डैश। यानी दो व्यंजनों के बीच में जब यहाँ पर सभी में ए आया है तो उच्चारण है वो ए का उच्चारण है वो ए हो रहा है। दूसरे व्यंजन के बाद में ई नहीं हो तो। अगला नियम है एक से अधिक शब्द खंड वाले शब्दों के अंत में AN आया हो, AL आया हो, AR आया हो, ANT हो, ANC हो तो ए का उच्चारण अक्षर अ होता है। यानी एक से अधिक शब्द खंड उसके अधिक भाग है। जैसे यहाँ पर PILLAR तो यहाँ पर लास्ट में आया है ER जो कि यहाँ पर दिया हुआ है AR तो यहाँ पर लास्ट में है तो PI का हो गया P LL का ल ए का अ आर का र। पिलर पिलर REGULAR रेगुलर। AR का यहाँ पर अ उच्चारण आ रहा है ए का उच्चारण है वो अ हो रहा है क्योंकि यहाँ से एक से अधिक शब्द खंड है और ये अंत में है वो ए आया है। रेगुलर NORMAL नो र MAL म ल नॉर्मल। INTERVAL INTR टर VAL वल इंटरवल। यहाँ पर AL है अंत में शब्दखंड के अंत में तो इसका उच्चारण है वो अ हो रहा। URBN अर्बन अर्बन। TURBAN टर्बन BAN का बन। BEGGAR लास्ट में AR है बेगर। TOLERANC टॉलरेंस टॉलरेंस RA का यहाँ पर र RANC तो यहाँ पर ANC आया है लास्ट में तो इसका यहाँ पर हो जाएगा अनश टॉलरेंस टॉलरेंस। TOLERANT ANT आया हो तो यहाँ पर भी उसका उच्चारण है वो अ की ध्वनि देगा टॉलरेंट। SERVENT SE स आर का र VA व न ट सर्वंट। अगला नियम है ए का एक अन्य उच्चारण है वो आ भी होता है तो यहाँ पर ASK तो यहाँ पर ए जो है उसका उच्चारण है वो आ होगा तो इसको पढ़ेंगे आ स क आस्क। BASK बी का ब आ स क बास्क। CASK सी का क ए का आ क आ स क कास्क। TASK टी का ट आ स क टास्क। MASK म आ स क मास्क। BAR बी का ब ए का आ और र का आर का र बार। CAR सी का क ए का यहाँ पर हो गया आ आर का र क आ र
कार, CHAR, CH का स, आ, ए का आ और आर का र, चार। FAR, फ आ र, फार। MAR, म आ र, मार। TAR, ट आ र, टार। STAR, स्टार। HARD, ह आ र ड, हार्ड। BARD, ब आ र ड, बार्ड। YARD, वाई का य, आ र ड, यार्ड। BARK, ब आ र क, बाक। DARK, डार्क। LARK, एल का ल, ए का आ र क, लार्क। LAST, एल का ल, आ स ट, लास्ट। FAST, एफ का फ, आ स ट, फास्ट। CAST, सी का क, आ स ट, कास्ट। CLASS, क ला श, क्लास। GLASS, जी का ग, एल का ल, ए का आ, डबल एस का श, ग्लास। GRASS, ग र आ स, ग्रास। SARM, ह आ र म, हार्म। FARM, एफ का फ, ए का आ र म, फार्म। र है वो थोड़ा सा कम बोला जाता है, उसके ऊपर ज़्यादा जोर नहीं दिया जाता। जब उसके बाद में स्वर नहीं हो उसको उच्चारित नहीं किया जाता। LANC, ल आ न श, लांस। STANC, इस ट आ न श, स्टांस। BATH, ब आ थ, बाथ। PATS, प आ थ, पाथ। तो यहाँ पर तो इन सभी में ए का उच्चारण है वो आ हो रहा था। अब अगला ए का उच्चारण है वो अ। तो यहाँ पर देखिए ADMISSION, तो इसमें ए का उच्चारण है वो होगा अ ड मी स न, एडमिशन। कई बार इसको मिसस्पेल्ड उच्चारित करते हैं, एडमिशन बोलते हैं, जो कि गलत है, इसको बोलते हैं एडमिशन। तो इन शब्दों को आप बार बार पढ़ने पर जोर दें, जिससे कि आपको सही पढ़ना, सही तरीके से उच्चारित करना आ जाए। AGREE, अ ग री, अग्री। AGO, अ ग ओ, अगो। AFFECTION, FFECTION, affection। AHEAD, ahead। ALIVE, alive। ALIKE, like। ALONE, alone, alone। ASSIST, assist, assist। फिर है अगला उच्चारण वो ए का है ओ, ओ। तो यहाँ पर लिखा हुआ है WAD, व ओ ड, वॉड। WASS, व ओ श, वॉश। WANDER, व ओ न ड र, वंडर। HALT, ह ओ ल ट, हॉल्ट। SALT, स ओ ल ट, सॉल्ट। WANTON, व ओ न टन, वॉन्टन। SQUAD, स्क्वाड। फिर है अगला उच्चारण ओ, लंबा ओ। इसमें ओ है और इसमें ओ लंबा। ALL, ऑल। BALL, ब ओ ल, बॉल। CALL, क
ओ ल, एफ ए डबल एल, फ ओ ल, फॉल, ट टी ए डबल एल, ट ओ ल, टॉल, एम ए डबल एल, म ओ ल, मॉल, डब्ल्यू ए डबल एल, व ओ ल, वॉल, जी ए डबल एल, ग ओ ल, गॉल, डब्ल्यू ए आर, व ओ र, वॉर, डब्ल्यू ए टी ई आर, व ओ टर, वाटर, ए एल डब्ल्यू ए वाई एस, अ ओ ल, वेज, ए एल एस ओ ल सो, ऑल शो, ए एल एम ओ एस टी, ऑल मोस्ट। नेक्स्ट है हमारा स्वर ई। तो इसके उच्चारण है वो छोटी ई होता है, बड़ी ई होता है, ई अ होता है, अ होता है, अ होता है और ए होता है। तो पहला नियम है कि ई के बाद एक अक्षर छोड़कर ई हो, यानी ई के बाद में एक अक्षर छोड़कर ई हो तो इसका उच्चारण है वो अक्षर ई होता है, यानी बड़ी ई होता है। जैसे यहाँ पर देखिए COMPLETE, तो यहाँ पर ई के बाद में एक अक्षर छोड़कर ई है, ई के बाद में एक अक्षर छोड़कर ई है, इसका उच्चारण है वो क्या होगा, बड़ी। COMPLETE, कंप्लीट, कंप्लीट, ली, छोटी ली नहीं बड़ी ली, COMPLET, कंप्लीट, INCOMPLET, इनकम्प्लीट, CED, सीड, CONCED, कंसीड, GENE, जीन, METE, मीट, CONVENE, कन्वीन। तो इस तरीके से इनका उच्चारण है वो हो रहा है, यानी ई के बाद में एक से छोड़कर क्या होना चाहिए, ई। दूसरा नियम है शब्द के अंत में ERE आए तो पहले ई का उच्चारण है वो ई अ होता है। जैसे यहाँ पर शब्द के अंत में क्या है, ERE, तो यहाँ पर पहला जो ई है उसका उच्चारण क्या होगा, ई अ। MERE, मी अ र, मी, छोटी ही हो गया, मी अ र, मियर, SPHERE, इस फी अ र, स्फीयर, COHERE, कोहियर, कोहियर, ATMOSPHERE, एटमॉस्फियर, यानी ई उच्चारण हो रहा है। कब, जब लास्ट में क्या आया हो, ERE। यहाँ पर ERE है, यहाँ पर भी ERE है, इसमें भी ERE है और यहाँ पर भी ERE, तो ई अ। अगला नियम है शब्द की रचना व्यंजन और उसके बाद में ई हो और फिर आर हो और फिर व्यंजन हो तो ई का उच्चारण है वो अ होता है, लंबा। तो यहाँ पर JERK, तो सबसे पहले क्या है, व्यंजन है जे, उसके बाद में ई है और बाद में आर व्यंजन है, आर है और उसके बाद में व्यंजन है। तो इसको पढ़ेंगे जर्क, क्या पढ़ेंगे इसको, जर्क। आर है वो कम पढ़ा जाता है, इसके ऊपर जोर नहीं दिया जाता है, जर्क, जर्क। अ है वो लंबा पढ़ा जाता है, ये अ की लंबी ध्वनि होती है। HERD, हर्ड, क्या पढ़ेंगे इसको, हर्ड, हर्ड। र नहीं पढ़ा जाता है, अकेला आता है। जब र आर के बाद में स्वर नहीं हो तो इस आर का उच्चारण है वो इंग्लिश में नहीं होता। CERT, शर्ट, VERB, वर्ब, क्या पढ़ेंगे इसको, वर्ब। र नहीं पढ़ा जाएगा, वर्ब, वो है वो लंबा पढ़ा जाएगा, वर्ब। तो यहाँ पर इसका नियम क्या था कि पहले व्यंजन हो, व्यंजन के बाद में ई हो, ई के बाद में आर हो, फिर व्यंजन हो। अगला नियम है एक से अधिक शब्द खंडों वाले शब्दों के अंत में अगर EL हो, EN हो,
ENT हो, ER हो, तो ई का उच्चारण अक्षर अ होता है। यानी किसी भी शब्द में एक से अधिक शब्द कर्ण, यानी उस शब्द के ज़्यादा टुकड़े हों और उसके लास्ट में क्या हो, EL हो, EN हो, ENT हो और ER हो, तो इनको आपको याद रखना है, EL, EN, ENT और ER। तो उसका उच्चारण क्या हो जाएगा, अ। ई होते हुए भी उच्चारण क्या होगा, अ। BARREL, लास्ट में क्या है, EL, जो कि शब्दखंड के अंत में क्या है, EL। तो यहाँ पर इसका उच्चारण हो जाएगा बेरल, क्या होगा, बेरल। ROTTN, लास्ट में EN आया है जो कि नियम बताया हुआ है, तो यहाँ पर इसका उच्चारण होगा रोटन। LADDR, लेडर, ER है लास्ट में, तो उच्चारण क्या होगा है, ER का अ, लेडर। CURRENT, करंट, ENT है लास्ट में, ENT का उच्चारण क्या हो रहा है, करंट, करंट। MILLER, मिलर, ER है, उच्चारण है वो अ हो रहा है, मिलर, MI मी ल र। RIVR, रिवर, रिवर, ER लास्ट में। GIVR, गिवर, GI का गी, वी व, ER का अर, गिवर। TOKEN, टोकन, TOKEN, टोकन, TO का टो, के क, EN का अन, क्योंकि लास्ट में क्या होता है, उच्चारण है वो अ होता है जब EN लास्ट में हो, EL हो, ENT हो, ER हो। MUSTR, मस्टर, ER का यहाँ पर उच्चारण क्या हो रहा है, ER आया इसलिए उसका उच्चारण है वो अ हो रहा है। STOPPR, स्टॉपर, ER का यहाँ पर स्टॉपर। तो ये आपको याद रखना है, CR लेटर को EL, EN, ENT और ER, अगर ये किसी शब्दखंड के अंत में आते हैं तो उनका उच्चारण आपको क्या करना है, अ। नेक्स्ट नियम है, दो व्यंजनों के बीच में आने वाले ई का उच्चारण अक्षर ए होता है। जैसे बी व्यंजन है और डी भी व्यंजन है और बीच में क्या है, ई, तो इसका उच्चारण है वो अक्षर क्या होता है, ए। BED, बेड, RED, रेड, FED, फेड, फेड, LEG, लेग, लेग, VLL, BAL, बेल, SELL, SEL, सेल, WELL, WEL, वेल, KEG, केग, HELL, हेल, हेल, MEND, MEND, मेंड, REND, REND, रेंड, SEND, SEND, सेंड, BEND, BEND, बेंड, LEND, LEND, लैंड, SPEND, SPEND, स्पेंड, RENT, रेंट, WENT, वेंट, SPENT, स्पेंट, PEN, पेन, MEN, मेन, मेन, HEN, हेन, TEN, टेन। तो यहाँ पर दो व्यंजन के बीच में क्या आ रहा है, ई आ रहा है और उसी का उच्चारण अक्षर क्या होता है, ए होता है। फिर नेक्स्ट नियम है, शब्दों के अंत में आने वाले ई का उच्चारण नहीं होता है। यानी पहले मैंने आपको बताया था कि शब्द के अंत में जब ई आता है तो अधिकांशतः उसका उच्चारण नहीं होता है। कुछ गिने चुने शब्दों के अंत में इसका उच्चारण है वो छोटी ई होता है। जैसे यहाँ पर देखिए उदाहरण दिए हुए, FINALE, फिनली, क्या इसका उच्चारण है, फिनली। RECIPE, रेसिपी, तो यहाँ पर छोटी का ध्वनि आ रही। SIMILE, शिमली, तो यहाँ पर इनका उच्चारण क्या हो रहा है, छोटी हो रहा है। और अधिकांशतः लास्ट में आने वाला जो ई होता है, जैसे यहाँ पर ई है, यहाँ पर ई है और यहाँ पर ई है, तो इसका उच्चारण है वो अधिकांश शब्दों में नहीं होता है। कुछ गिने चुने शब्दों में इसका उच्चारण है वो छोटी ई होता है। तो फिनली, रेसिपी एंड शिमली। नेक्स्ट है हमारा
वोवल वोवल आई के उच्चारण है वो छोटी बड़ी आई अ होता है। तो पहला नियम है आई से आरंभ होने वाले शब्दों में, यानी आई से जो शब्द शुरू होते हैं उनमें आई का उच्चारण है वो छोटी ई होता है। और दूसरा जो दो व्यंजनों के बीच में आई आता है तो उसका उच्चारण भी क्या होता है, छोटी होता है। तो यहाँ पर लिखा हुआ है आई एन, तो आई इससे शुरू हुआ है इसलिए इसको पढ़ेंगे इन। आई एफ इफ, आई एस इज, आई डबल एल इल, और यहाँ पर बी आई डबल एल, बी व्यंजन है और बाद में एल है वो व्यंजन है और बीच में आई है, तो यहाँ पर भी इसका उच्चारण क्या होगा, छोटी। बी आई डबल एल बिल, एफ आई डबल एल फिल, टी आई डबल एल टिल, डब्ल्यू आई डबल एल विल, के आई डबल एल किल, एच आई डबल एल हिल, एम आई डबल एल मिल, पी आई डबल एल पिल, के आई टी किट, एफ आई टी फिट, एन आई टी निट, डब्ल्यू आई टी विट, एस आई टी हिट, वी आई टी बिट, एस आई टी शिट, आई एन के आई से शुरू हो रहा है इंक, एस आई एन के सिंक, डब्ल्यू आई एन के विंग, डी आई पी डिप, एल आई पी लिप, एन आई पी निप, टी आई पी टिप, एच आई डी हिड, के आई डी किड, एल आई एस टी लिस्ट, एम आई एस टी मिस्ट, बी आई जी बिग, डी आई जी डिग। नेक्स्ट नियम है कि आई के बाद आने वाले व्यंजन के उपरांत तुरंत अगर ई हो तो आई का उच्चारण अक्सर आई होता। आई के बाद में व्यंजन है यहाँ पर के और उसके तुरंत बाद में अगर ई हो तो वहाँ पर उसका उच्चारण है वो आई होता है। जैसे यहाँ पर बी आई के ई, तो आई के बाद में यहाँ पर व्यंजन आ गया और फिर आ गया ई, तो यहाँ पर हो गया ब आई क, ब आई क बाइक, एल आई के ई ल आई क लाइक, एम आई के ई म, एम का म, आई का आई, के ई का क माइक, एच आई के ई हाइक, बी आई एल ई ब आई ल बाइल, टी आई एल ई ट आई ल टाइल, पी आई एल ई प आई ल पाइल, डब्ल्यू आई एल ई व आई ल वाइल, बी आई टी ब आई ट बाइट, एस आई टी स आई ट साइट, के आई टी काइट, एफ आई एन ई फ आई न फाइन, एम आई एन ई म आई न माइन, एन आई एन ई न आई न नाइन, एस पी आई एन ई स प आई न स्पाइन, एल आई एन ई ल आई न लाइन, डब्ल्यू आई एन ई व आई न वाइन, एल आई एफ ई ल आई फ लाइफ, आर आई एफ ई र आई फ राइफ, डब्ल्यू आई एफ ई व आई फ वाइफ, के एन आई एफ ई, तो यहाँ पर जी के और एन साथ में आता है, वहाँ पर के साइलेंट रहता है, तो यहाँ पर होगा उसका न आई फ नाइफ, के एन साथ में है तो यहाँ पर के वो साइलेंट रहेगा, उसका उच्चारण नहीं होगा। पी आई पी प आई प पाइप, आर आई पी ई र आई प राइप, डब्ल्यू आई पी ई व आई प वाइफ, एस डब्ल्यू आई पी स व आई प स्वाइफ, एम आई सी म आई स माइस, एन आई सी न आई स नाइस, आर आई सी र आई स राइस, सी आर आई एम ई क र आई म क्राइम, टी आई एम ई ट आई म टाइम। नेक्स्ट है शब्द के अंत में आने वाले आई वी का उच्चारण अक्सर एव होता है, यानी किसी भी शब्द के अंत में आई वी है तो उसका उच्चारण है वो एव होगा। सी ए पी टी आई वी कैप्टिव, सी ए पी टी आई वी कैप्टिव, इसको पढ़ें सी ए पी कैप टी आई वी टिव कैप्टिव, ए डबल जी आर ई डबल एस आई वी अ ग रे
शिव, अग्रेसिव, CURSIV, कर शिव, ACTIV, एक्टिव, एक्टिव, PASSIV, पैसिव, पैसिव, DIGESTIV, डाइजेस्टिव, DEFECTIV, डिफेक्टिव, डिफेक्टिव, FESTIV, फेस्टिव। यानी लास्ट में IV है तो उसका उच्चारण हो गया ए होगा। तो IV, यहाँ पर भी IV और यहाँ पर भी IV, सभी में IV और उच्चारण क्या हो रहा है, ए हो रहा है। नेक्स्ट हमारा रूल्स है, शब्द के अंत में IRE हो तो आई का उच्चारण अक्षर AIE होता है। DIRE, DIR, DIR, MIRE, MIR, मायर, WIRE, WIR, वायर, SPIRE, स्पायर, DEHIRE, DJIR, डिजायर, EMPIRE, एम्पायर, UMPIRE, अंपायर, EXPIRE, एक्सपायर, आयर। यानी IRE लिसन सभी के लास्ट में है और IRE का उच्चारण क्या हो रहा है, IE, आइए। नेक्स्ट है शब्द की रचना व्यंजन प्लस IR फिर व्यंजन हो तो आई का उच्चारण होता है। BIRTH, तो यहाँ पर बी व्यंजन है, उसके बाद में I और उसके बाद में व्यंजन, IR और फिर व्यंजन। तो T व्यंजन है और B भी है, तो इसको पढ़ेंगे BIRTS, बर्थ। क्या पढ़ेंगे, बर्थ, बर्थ, र उच्चारण नहीं होगा, बर्थ। MIRTS, मर्थ। GIRTS, गर्थ। GIRD, गर्ड। SSIRT, शर्ट। SKIRT, स्कर्ट। GIRL, गर्ल। र नहीं पढ़ा जाता है, इन सभी में आप देखिए र वो उच्चारित नहीं होता है। मैंने पहले भी आपको बताया था कि आर के बाद में अगर स्वर नहीं है तो आर का उच्चारण नहीं होता है, तो इसको पढ़ेंगे गर्ल। र नहीं पढ़े, गर्ल। ग है वो लंबा पढ़ा जाएगा, अ है वो लंबा बोला जाएगा। SWIRL, स्वर। नेक्स्ट है आई का उच्चारण बड़ी बहुत ही कम शब्दों में होता है। जैसे यहाँ पर देखिए CASINO, यहाँ पर आई का उच्चारण क्या होगा, बड़ी। तो कसिनो, इसको पढ़ेंगे CASINO, कसिनो। REGIME, रिजीम। SUBMARINE, सबमरीन। MARINE, मरीन, मरीन। इन सभी में इसका उच्चारण है वो आई का उच्चारण बड़ी हो है। आई का उच्चारण आई तब होता है जब आई के बाद में एक से छोड़कर ई हो, लेकिन ऐसा नहीं होने पर भी आई का उच्चारण आई होता है। तो पहले हमने नियम पढ़ा था कि आई के बाद में एक से छोड़कर ई है तो उसका उच्चारण क्या होगा, आई। लेकिन ऐसा नहीं होने के बावजूद भी आई का उच्चारण है वो आई होता है। जैसे कि इन शब्दों में देखिए HIND, ह, आई, न, ड, हाइंड। BEHIND, बी, अ, आई, न, ड, बिहाइंड। BIND, ब, आई, न, ड, बाइंड। FIND, फ, आई, न, ड, फाइंड। BLIND, ब, ल, आई, न, ड, ब्लाइंड। GRIND, ग, र, आई, न, ड, ग्राइंड। CHILD, स, आई, ल, ड, शाइड। MILD, म, आई, ल, ड, माइल्ड। यानी इनमें आई के बाद में एक से छोड़कर ई नहीं होने पर भी इनका उच्चारण क्या हो रहा है, आई। नेक्स्ट है ओ। ओ के उच्चारण वो ओ होता है, ओ होता है, ओ होता है, अ होता है, बड़ा ऊ होता है और व होता है। वह तो होता है ON जो होता है उसको वन पढ़ते हैं, उसमें होता है वह। अगला नियम है दो व्यंजनों के बीच आने वाले ओ का उच्चारण ओ होता है। जैसे दो व्यंजन है बी और जी, क्या है, व्यंजन। इंग्लिश में 21 व्यंजन होते हैं, जो कि मैंने इससे पहले वाले लेसन में मैंने आपको पढ़ाया है। अगर वो लेसन आपने नहीं पढ़ा है उस वीडियो को
अगर आपने नहीं देखा है तो आप आई बटन, ऊपर दिए गए आई बटन के द्वारा इस वीडियो को देख सकते हैं। तो यहाँ पर लिखा BOG, BOG, बोग, DOG, DOG, डॉग, FOG, FOG, फॉग, HOG, HOG, हॉग, JOG, JOG, जॉग, LOG, LOG, लॉग, FLOG, FLOG, फ्लॉग, CLOG, CLOG, क्लॉग, LOSS, लॉस, लॉस, TOSS, टॉस, टॉस, BOSS, बॉस, बॉस, MOSS, मॉस, मॉस, MOB, मॉब, मॉब, ROB, रॉब, रॉब, SOB, SOB, शॉब, COB, कॉब, कॉब, BOX, बॉक्स, बॉक्स, FOX, फॉक्स, फॉक्स, LORRY, LORI, लॉरी, SORRY, SORRY, सॉरी, HOBBY, HOBBY, हॉबी, LOBBY, LOBBY, लॉबी। तो इन सभी में उच्चारण है वो क्या हो रहा है? ओ हो रहा है। ओ का उच्चारण क्या हो रहा है? ओ। कब? जब दो व्यंजनों के बीच में ओ आया हो। नेक्स्ट है ओ के बाद के व्यंजन के पश्चात तुरंत ई हो तो ओ का उच्चारण है वो ओ होता है। जैसे यहाँ पर ओ है और ओ के बाद में ये टी व्यंजन है और व्यंजन के बाद में क्या आ गया? ई। तो यहाँ पर इनका उच्चारण क्या होगा? ओ। VOTE, वोट, वोट, NOTE, नोट, नोट, DOME, डोम, डोम, TOME, टोम, टोम, DOP, डोप, डोप, SOPE, होप, होप, LOB, लोब, लोब, ROB, रोब, रोब, MOD, मोड, मोड, COD, कोड, कोड, POP, पोप, पोप, NOP, नोप, नोप। यानी यहाँ पर ओ का उच्चारण हो गया ओ ही हो रहा है। कब? जब ओ के बाद में एक तो व्यंजन होना चाहिए और उसके तुरंत बाद में ई होना चाहिए। नेक्स्ट नियम है शब्द के अंत में आने वाले ओ का उच्चारण अक्सर ओ होता है। अगर किसी भी शब्द के लास्ट में ओ आया है तो उसका उच्चारण है वो ओ होता है। जैसे MANGO, मैंगो, मैंगो, MEMO, इनके लास्ट में ओ आया। मेमो, मीमो, SOLO, सोलो, लास्ट में ओ है। BRO, ब्रो, MOTTO, मोटो, EGO, ईगो, SCRO, हीरो, ZERO, जीरो, DITTO, डीटो। तो इन सभी में अंत में आने वाला वो क्वेश्चन क्या होता है? ओ। नेक्स्ट नियम है सभी के अंत में आने वाले ORE में ओ का उच्चारण है वो ओ होता है। जैसे कि यहाँ पर लिखा हुआ है CORE, कोर, कोर, ओ लंबा पड़ जाता है। BORE, बोर, बोर, BEFORE, BFOR, BFOR, FORE, फोर, PORE, पोर, पोर, GORE, गोर, गोर, ओ। इसको ओ बड़ा जगह लंबा। शब्द के अंत में आने वाले ओ आर तथा ओ एन में ओ का उच्चारण अ होता है। किसी भी शब्द के अंत में ओ आर आया है या ओ एन है, INSPECTOR, इसको पढ़ेंगे। इंस्पेक्टर, यहाँ पर ओ आर है तो यहाँ पर इसका उच्चारण है वो क्या हो रहा है? अ हो रहा है। इंस्पेक्टर, LESSON, लेसन, DOCTOR, डॉक्टर, VNTON,
वांटन, UNION, यूनियन, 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 TUTOR, ट्यूटर, ट्यूटर, BECKON, बेकन। तो यहाँ पर ON है वो सभी में, उसका उच्चारण है वो और है। इसका एक्सेप्शन भी है, अपवाद भी है कि ओ के बाद में एक से छोड़कर ई होने पर भी ओ का उच्चारण वो ना होकर अ भी होता है और बड़ा ऊ भी होता है। जैसे COME, तो यहाँ पर ओ के बाद में एक से छोड़कर ई आया है, लेकिन यहाँ पर उसका उच्चारण है वो ओ ना होकर क्या होगा, अ होगा। COME, कम, कम, COME, शम, DONE, डन, NONE, नन। तो यहाँ पर सभी में ओ का उच्चारण वो क्या हो रहा है, अ। यहाँ पर MOVE, ओ के बाद में व्यंजन है, उसके बाद में ई है, एक से जोड़कर ई है, लेकिन फिर भी यहाँ पर उसका उच्चारण है वो ओ ना होकर के बड़ा ऊ हो रहा है। मूव, एम का माँ, ओ का बड़ा ऊ और वी का वह, मूव, PROVE, प्रूव। नेक्स्ट है यू के उच्चारण। यू के उच्चारण है वो अ होता है, छोटा ऊ, बड़ा ऊ, यू और यू अ। तो इसका पहला नियम है वो है दो व्यंजनों के बीच में आने वाले ऊ का उच्चारण अक्सर अ होता है। तो अधिकांशतः इसका उच्चारण है वो अ होता है जब वो दो व्यंजनों के बीच में आता है। BUT, बट, ब अ ट, बट, BUS, ब अ स, बस, CUT, क अ ट, कट, HUT, ह अ ट, हट, SSUT, स अ ट, सट, NUT, न अ ट, नट, RUT, र अ ट, रट, CUB, क अ ब, कब, RUB, र अ ब, रब, SUB, ह अ ब, हब, BUST, ब अ स ट, बस्ट, JUST, ज अ स ट, जस्ट, LUST, ल अ स ट, लस्ट, BUN, ब अ न, बन, FUN, फ अ न, फन, RUN, र अ न, रन, SUN, स अ न, शन, MUG, म अ ग, मग, SUG, ह अ ग, हग, SUCH, स अ च, चस, MUCS, म अ स, मस, SUNNY, स अ नी, न ई, सन्नी, FUNNY, फ अ नी, फन्नी, MUMMY, मम्मी, TUMMY। तो यहाँ पर ये मिसस्पेल्ड हो गए हैं, 3 M लिख दिए गए हैं और यहाँ पर भी 3 N लगा दिए गए जो कि मिसस्पेल्ड है, उनको आप करेक्ट कर लें। तो MUMMY, मम्मी, TUMMY, टमी, FUMBLE, फंबल, SUMBLE, हम्बल, MUMBLE, मम्बल। तो यहाँ पर दो व्यंजनों के बीच में जो ऊ आया है उसका उच्चारण है वो क्या होता है, ए होता है। तो ये दो मिस्टेक हो गई थी, भूल हो गई है, इसको आप सुधार कर लें। इनमें डबल N है, ट्रिपल N हो गया, यहाँ पर भी डबल M है, ट्रिपल M हो। अगला है यू का उच्चारण यू भी कुछ शब्दों में होता है, छोटा ऊ। यू का उच्चारण छोटा ऊ भी कुछ शब्दों में होता है। BULL, बुल, FULL, फुल, PUT, पुट, PUSS, पुश। नेक्स्ट है यू का उच्चारण यू तथा बड़ा ऊ तब होता है जब यू के उपरांत एक अक्षर छोड़कर ई हो। तो यहाँ पर CUBE, यू के बाद में एक अक्षर छोड़कर क्या है, ई है। तो यहाँ पर इसका उच्चारण क्या होगा, यू होगा। CU, क यू ब, क्यूब, TUB, ट यू ब, ट्यूब, DUP, ड यूप, FUME, फ यू म, CUT, क्यूट, MUT, म यू ट, म्यूट, NUK, न्यूक, PUK, प्यूक। दूसरा है वो यू का उच्चारण वो बड़ा ऊ, DUD, डुड, RUD, रूड, RUSS, रूस, BRUT, ब्रूट। शब्द के अंत में आने वाले URE में ऊ का उच्चारण है वो ऊ अ तथा यू अ होता है। जैसे SURE, शुअर, SAHHURE, अश्योर। तो यहाँ पर भी ऐसे वो मिस्टेक से 3 लिख दिए गए हैं, 2 ही, तो इसको भी आप करेक्ट कर लेना। CURE, क्यूअर, PURE, प्यूअर, LURE, ल्यूअर,
MANURE, मैन्यूअर। नेक्स्ट है वाई। वाई जो कि होता तो व्यंजन है, लेकिन इसका उच्चारण है वो स्वर की तरह भी होता है कई बार। तो ये सेमी वोवल है, आधा स्वर और आधा व्यंजन है। तो व्यंजन और स्वर दोनों ही हैं। व्यंजन हो तो इसका उच्चारण ये होता है, जैसे YEAR, ईयर, YESS, यस, YLL, यल, YET, येट। वाई जब स्वर हो तो इसका उच्चारण है वो छोटी तो आई होता है। वाई छोटी ई कब होता है, जैसे BABY, बेबी, LADY, लेडी, COPY, कॉपी, MANY, मैनी। और वाई आई कब होता है, CRY, कराई, FRY, फ्राई, DRY, ड्राई, TRY, ट्राई, MY, माई, PLY, प्लाई, BY, वाई, REPLY, रिप्लाई, LULLABY, ललबाई, ला ला ला, लोरी। तो आज की क्लास यहीं पर समाप्त होती है। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो या इंग्लिश सीखने में कुछ हेल्प मिली हो तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें। तो इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल के आइकॉन को प्रेस करें ताकि आने वाले लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सही समय पर आपको प्राप्त हो सके। अगर आपका कोई प्रश्न, सलाह या सुझाव हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करें ताकि मैं आने वाले वीडियो में इसमें सुधार कर सकूं। थैंक्स फॉर वॉचिंग। हैव ए नाइस डे।